नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। आप देख रहे हैं मशीन पॉइंट। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको टेक्निकल नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। फ्रेंड्स, मैं आज आपके लिए एक नया वीडियो लेकर आया हूं रिगार्डिंग गियर बॉक्स के बारे में। जैसे कि हम यहां पे देख रहे हैं, यह है गियर बॉक्स। आज मैं इस वीडियो में आपको दिखाऊँगा कि 60 गियर बॉक्स को कैसे डिसमेंटल किया जाता है। तो जैसे कि हम ये पीछे का व्यू देख रहे हैं, ये हमारे सामने पीटीओ पंप है और यहाँ पे पॉपुलर शाफ्ट की फ्लैंज है और ये हमने ऑयल ड्रेन किया है। ये है इसकी ड्रेन प्लग। अब हम लोग यहाँ से चेक करते हैं कि इसमें जो प्रॉब्लम थी, ये बहुत ही साउंड कर रही थी। देखिए फ्रेंड्स, इसमें बहुत सारे आइटम जो है वो टूट चुके हैं, ब्रोकन हो चुके हैं, जिसके वजह से गियर शिफ्टिंग करने के बाद बहुत ही एबनॉर्मल साउंड इसमें इस व्हीकल में आ रही थी। देखिए, यह है बेरिंग की रोलर। जैसे कि हम लोग देख पा रहे हैं, इसमें लगता है बेरिंग जो है फुली तरीके से डैमेज हो चुकी है और इसमें कुछ गियर्स के भी पार्टिकल्स इसके अंदर हैं। देखिए, ये गियर्स की जो टिट हैं वो हैं। तो चलिए अब हम इसे डिसमेंटल करते हैं। सबसे पहले हम लोग इस न्यूमेटिक होस को निकाल लेंगे, जो कि आपकी पीटीओ की सिलेंडर में लगी हुई है। न्यूमेटिक सिलेंडर है ये, जिससे पीटीओ ऑपरेट होती है। तो इस पाइप को निकालने के बाद हमें पीटीओ की सक्शन होस निकाल लेनी है। इसे लूज करके सक्शन और डिलीवरी दोनों होस हमें निकाल कर पीटीओ को हमें पहले बाहर कर लेनी है। तो चलिए हम इसे निकालते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये पीटीओ की माउंटिंग बोल्ट है, जो 8 बोल्ट होते हैं। यहाँ पे नट बोल्ट और ये स्टड, ये सब मिलाकर 8 होते हैं। तो हमें इसे निकाल लेनी है सभी को और इस पीटीओ को बाहर कर लेनी है। देखिए फ्रेंड्स, ये पीटीओ को हम लोगों ने निकाला है, लेकिन पीटीओ की जो गियर है वो टूटी हुई है उस डैमेज की वजह से। ये है ड्राइव गियर, जो पीटीओ को ड्राइव देती है। इसे आइडलर गियर भी बोला जाता है। तो चलिए हम इसे देखते हैं। इसमें काफ़ी प्ले हो चुका है और इसमें बहुत सारे तीत जो है वो ब्रोकन भी हो चुके हैं। तो चलिए अब हम इसे पॉपुलर शाफ्ट को निकालने के बाद हमें इस गियर की जो हाउसिंग है उसे हम लोग निकाल लेंगे। हाउसिंग की जो माउंटिंग है उसे निकाल लेंगे। निकालने के बाद गियर को हम लोग आसानी से बाहर कर लेंगे। इंजन से अलग करके हमें इसे बाहर निकाल लेनी है। फ्रेंड्स, इसे निकालते समय ये ध्यान रखनी है कि किसी तरह की होसेस और जो वायर है वो डैमेज ना हो, तो वो ध्यान रखकर इसे निकाल लेनी है। तो चलिए हम गियर को निकाल लेते हैं। गियर निकालने के बाद इसे हम डिसमेंटल करेंगे और देखेंगे इसमें क्या क्या पार्ट्स डैमेज हुए हैं और इसे कैसे डिसमेंटल किया जाता है। तो इसे हम देखते हैं। फ्रेंड्स, ये गियर बॉक्स जो है वो G600 है, जो कि बहुत सारे हेवी व्हीकल्स में आते हैं। देखिए, ये गियर बॉक्स को हम लोगों ने बाहर कर लिया है। चलिए अब हम इसे एक एक करके डिसमेंटल करते हैं। फर्स्ट हम टॉप कवर की जो बोल्ट है वो निकाल लेंगे। देखिए, ये टॉप कवर की बोल्ट हमें निकाल लेनी है और ये टॉप कवर को बाहर कर लेनी है और अच्छी तरीक़ा से इसे हैमरिंग करके इस टॉप कवर को बाहर ले लेनी है। इसी टॉप कवर से हमारी गियर की जो शिफ्टिंग होती है यहाँ से ही होती है। तो चलिए अब हम इसे देखते हैं। टॉप कवर को जैसे ही निकालेंगे तो इसके अंदर में एक शिफ्टिंग लीवर होगा, जो शिफ्टिंग डॉग को पुश करती है और हमारी गियर शिफ्ट हो जाती है। तो चलिए देखते हैं। ये है लीवर और ये है शिफ्टिंग डॉग। इसमें रिवर्स वाली और 1 2 3 4 5 6 ये 3 जो है वो एक साथ में एक शिफ्टिंग डॉग में 2 गियर होते हैं और सिर्फ रिवर्स में ही एक होते हैं। तो चलिए अब हम इसे हाउसिंग को निकाल लेते हैं और इस हाउसिंग को अलग कर लेंगे गियर बॉक्स से और देखेंगे कि कौन सी गियर इसमें डैमेज हुई है। तो इसे अच्छी से हैमर करके हमें ऊपर की तरफ हाउसिंग को खींच लेनी है। तो चलिए अब हम देखते हैं, इसे निकालते हैं। थोड़ा ये वेट बहुत हैवी होता है, जिसकी वजह से हमें 2 लोग की मदद से इसे निकालनी है।
तो चलिए ये हम लोगों ने निकाल लिया और ये हमारी पूरी गियर है। देखिए ये है ड्राइव गियर और ये है काउंटर शाफ्ट और ये मेन गियर। देखिए फ्रेंड्स इसमें कितनी सारी जो आइटम्स है वो टूटे हुए हैं, बेरिंग और कुछ गियर के टूथ्स हैं। तो चलिए अब हम इसे काउंटर शाफ्ट को हम लोग अलग कर लेते हैं। इसे थोड़ी दूर की तरफ धक्का देंगे तो ये आसानी से बाहर की ओर आ जाएगा। तो चलिए अब हम इसे निकालते हैं। देखिए इसमें इसकी बेरिंग और कुछ टूथ इसकी ब्रोकन हो चुकी है। और ये हमारा मेन शाफ्ट है जिसमें सारी गियर हैं 1 से लेके 6 तक और एक रिवर्स। तो चलिए ये हम देखते हैं कि कौन कौन से गियर इसमें डैमेजेस हुए हैं। ये है ड्राइव गियर जिससे हमारी गियर को ड्राइव मिलती है और हमारी काउंटर शाफ्ट जो है वो ऑलवेज़ वो रोटेशन में रहती है, उसमें हमेशा पावर आती है। यह है पावर गियर, इसे हम पावर गियर या टॉप पिनियन भी बोल सकते हैं और ये 6 नंबर की गियर का भी काम करती है। तो चलिए हम इसे निकालने के बाद हम देख रहे हैं कि इसके अंदर में 2 टाइप की बेरिंग है, एक निडल बेरिंग और एक फ्लैट बेरिंग, एक फ्लैट बेरिंग है और एक निडल बेरिंग है जिसमें सिर्फ रोलर है। तो ये इसी टाइप से आती है। लेते हैं यहाँ से। निकालने के बाद हमें एक एक करके गियर को निकालनी है और पूरी मेन शाफ्ट बाहर कर लेनी है। तो चलिए उससे पहले हमने 6 नंबर को निकाल लिया है। तो अभी हम ये शिफ्टिंग रॉड जो है उसे निकाल लेंगे। शिफ्टिंग फॉर्क भी इसी में लगे हुए हैं। ये सिंक्रोनाइजिंग कौन है उसे निकाल लेनी है। सिंक्रोनाइजिंग कौन जो कि हमें गियर शिफ्टिंग में बहुत ही हेल्प करती है और ये साउंड नहीं आने देती है और ये इजीली हमारी शिफ्ट हो जाती है। फ्रेंड्स यहाँ से देखिए ये हमारी गियर्स की जो होल्डिंग वाल्व है इसे हमें निकाल लेनी है। ये गियर को होल्ड करने के लिए ये वाल्व काम आता है। तो जब भी हम गियर शिफ्ट करते हैं 1 या 2 या 3 तो ये उसी जगह पे उस गियर को होल्ड करके रखते हैं। अगर ये ना हो तो ये गियर आसानी से छूट जाएगी। कभी भी हम गियर शिफ्ट करेंगे तो हल्की जर्क अगर आएगी गियर बॉक्स के ऊपर या गड्ढे में हमारी व्हीकल चली जाएगी तो न्यूट्रल पोजीशन पे आ जाएगी, अगर ये ना हो तो। इसलिए हमें ये बैलेंसिंग के लिए ये होल्डिंग वाल्व दिए हुए हैं जिसमें एक स्प्रिंग, एक रोलर और एक कैप लगी हुई होती है। वो सभी को हमें निकाल लेनी है। ये अच्छी से निकालने के बाद रोलर को भी निकालेंगे तभी ये हमारी शिफ्टिंग रॉड जो है वो बाहर आएगी, अदरवाइज़ ये शिफ्टिंग रॉड बाहर नहीं निकल पाएगी। तो ध्यान रखें, पहले इसे निकाल लें अच्छी तरीक़ा से और इसकी रोलर जो है वो भी हमें बाहर कर लेनी है। ये रोलर निकालने के बाद देखिए किस टाइप से रहती है ये रोलर, मैं आपको दिखाता हूँ। इस वीडियो में हम लोग कैसे निकाल रहे हैं इसे, बस इसी तरीक़े से निकाल लेनी है। निकालने के बाद ही आपको ये फुल मेन शाफ्ट जो है वो बाहर आएगी। तो चलिए अब हम इसे एक एक करके इस रोलर को निकालते हैं। ये किसी बोल्ट की मदद से या स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसे निकाल सकते हैं या उंगली के मदद से भी इसे निकाल सकते हैं, लेकिन ये थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है। तो चलिए अब हम इसे बोल्ट डालकर ही निकालते हैं। देखिए ये बोल्ट डाले और हल्का टेपर किए, ये सब बाहर आ जाएगा। जितने भी इसमें रोलर्स हैं वो बाहर आ जाएंगे। इसमें टोटल 4 रोलर्स हैं। तो एक तो आपका रिवर्स के लिए हो गया और 3 जो है 1 2 3 4 5 6 ये सभी गियर के लिए हैं। तो चलिए फ्रेंड्स अब हमने इसे निकाल लिया है। अब हम इसे पहले हम 5 और 6 की फॉर्क को निकाल लेंगे। तो 5 और 6 की फॉर्क को निकालेंगे और उसके बाद पूरी तरीक़ा से इसे खींच लेंगे। इसके अंदर में रिटेनर स्प्रिंग है जो हमें ध्यान रखनी है, इसे डॉग लॉक भी बोला जाता है। तो इसे ध्यान रखनी है कि ये इसकी स्प्रिंग जो है वो इधर उधर ना जाए, क्योंकि ये ज़रा सा भी हिलने के बाद वो स्प्रिंग ऑटोमेटिकली
बाहर की तरफ फेंक देती है। ये हम लोगों ने इस रॉड को और फोर्क को निकाल लिया है 5 और 6 की। अब हमारी रिवर्स 1 2 3 4 इसमें बची हुई है। तो चलिए अब हम उसे भी निकाल लेंगे और ये तीनों को एक ही साथ निकालेंगे और देखेंगे कि हमारे अंदर में क्या क्या प्रॉब्लम इसके अंदर हुए हैं। तो चलिए अब हम इसे निकालते हैं पकड़ के, क्योंकि इसमें बहुत ही ज़्यादा वेट होता है जिसकी वजह से ये थोड़ा निकालना डिफ़िकल्ट होता है। तो इसे हमें हेल्पिंग से किसी तरीक़े से इसे निकाल लेनी है बाहर। तो चलिए अब हम इसे उठाते हैं और ये आसानी से बाहर आ जाएगी। ये बाहर आने के बाद हमें जितने भी फोर्क और इसकी रॉड हैं वो हमें बाहर ले लेनी है। देखिए फ्रेंड्स, ये किस तरीक़े से ये हमारी जो रिवर्स की गियर है वो पूरी तरीक़े से नीचे जा चुकी है। देखिए जैसे ही हम इससे छोड़ रहे हैं वो नीचे की तरफ जा रही है, क्योंकि वो बेरिंग वाली जो सरफेस एरिया है वो थोड़ी सी वॉर्न आउट हो गई है, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम होती है। तो चलिए हम लोगों ने 2 3 और 4 2 3 1 2 और 3 4 को निकाल लिया है और ये हमारी रिवर्स वाली अभी बची हुई है। तो चलिए रिवर्स वाली भी हम निकाल लेते हैं। चलिए रिवर्स वाली निकालने के बाद देखते हैं कि हमारी जो रिवर्स की गियर है वो वहाँ पे ही नीचे आ गई है, क्योंकि वो फुल्ली तरीक़ा से लूज हो गई अपनी शाफ्ट की पोजीशन से, जिसकी वजह से वो उसी जगह पे गिर गई है। तो हमें डालने के टाइम इसे ध्यान रखना है कि ये टाइट जाए। देखिए फ्रेंड्स, ये रिवर्स वाली गियर है और ये निडल बेरिंग है जो कि रोटेशन में इसे हेल्प करती है। चलिए इस गियर को निकालते हैं और चेक करते हैं। ये गियर की भी टीथ डैमेज हुई है और अंदर देख लेते हैं कि कोई प्रॉब्लम है या नहीं। ये बाहर से एक्चुअली डैमेज हो गई है 2 3 टीथ, जिसके वजह से इसे हमें रिप्लेस करना होगा, नहीं तो इसमें साउंड जो है वो आती ही रहेगी। चलिए ये बेरिंग को हम लोग निकाल लेते हैं जो फ्रीली आ चुकी है। और ये आइडलर गियर है, जो ये आइडलर गियर भी ब्रोकन हो चुकी है, जिसकी वजह से हमें आइडलर गियर भी चेंज करनी है। तो चलिए फ्रेंड्स हम निकाल लेते हैं। ये स्पीडो गियर था जो हम लोगों ने निकाला, जिससे हमारी व्हीकल की कितनी स्पीड में चल रही है वो शो करती है। तो चलिए अब हम इसे आइडलर गियर को निकाल लेते हैं यहाँ से। आइडलर गियर को निकालने के बाद वो किसी चीज़ से हैमर कर लेनी है और इसकी पिन को निकालनी है, तो ऑटोमेटिकली ये आइडलर गियर बाहर आ जाएगी। ये आइडलर गियर आने के बाद इसे हमें इस गियर को भी हमें चेंज करनी है, क्योंकि इस गियर में भी प्रॉब्लम हुई है। तो चलिए अब हम देखते हैं कि हाउसिंग में कोई प्रॉब्लम है या नहीं। देखिए फ्रेंड्स, ये बेरिंग की एरिया जो है फुल्ली वॉर्न आउट हो चुकी है, जिसकी वजह से इसमें काफ़ी परेशानी हो सकती है अगर हम इसे फिट किए हैं विदाउट रिपेयरिंग। तो चलिए अब देख लिए हैं कि इसकी हाउसिंग में भी प्रॉब्लम हो चुकी है और ये हमारी पूरी पार्ट्स को डिसमेंटल करके निकाल लिया है और इसे असेंबल की एक वीडियो मैं बनाऊंगा, तो मैं उसे अपलोड करूंगा ताकि आप कुछ सीख सकें। थैंक यू फॉर वाचिंग दिस वीडियो फ्रेंड्स, थैंक यू।